સુરતના સૈયદપુરા વિસ્તારમાં ગણેશ મંડપમાં કાંકરી ચાણાની ઘટનાએ મોટું સ્વરૂપ ધારણ કર્યું પોલીસે એક્શન લઈ સમગ્ર વિસ્તારમાં શાંતિ સ્થાપી હતી સૈયદપુરા વરિયાઈ બજાર વિસ્તારમાં ગણેશ મંડપમાં થયેલ કાંકરી ચાળાની ઘટના બાદ સમગ્ર વિસ્તારમાં તંગદિલી ફેલાઈ ગઈ હતી અને સામસામે બંને કોમના ટોળા રસ્તા પર ઉતરી આવી પથ્થર મારો કર્યો હતો આ ઘટનાને પગલે પોલીસ પણ એક્શનમાં આવી ગઈ હતી પોલીસે સમગ્ર વિસ્તારમાં શાંતિ સ્થાપી બાદ કેટલાક સંગઠનોના આગેવાનોએ પોલીસ ચોકીનો ઘેરાવ કરી વાહનોમાં તોડફોડ કરી હતી આ સાથે વેદરોડ પાસે કોઈ ટીખડ ખોળે ટેમ્પો સળગાવી દીધો હતો સુરતના સૈયદપુરા વિસ્તારમાં બનેલી ઘટના રાત્રિના એક કલાકે સુરત પોલીસ દ્વારા સંપૂર્ણપણે કાબુ મેળવી લેવાયો હતો હાલ સુરત પોલીસનું સતત કોમ્બિંગ અને પેટ્રોલિંગ શરૂ કરી સતત ત્રણ કલાકથી સુરત પોલીસ કમિશનર અનુપમસિંહ ગેહલોત અને તેમની ટીમ ઘટના સ્થળે દોડતી રહી હતી મામલો થાળે પાડ્યા બાદ પોલીસે તોફાની તત્વોને ડિટેન કર્યા હતા सूरी सूरी हिंदी में गुजराती में, में। कोई भी चलेगा सर आज रात को एक घटना बनी थी जिसमें गणेश पंडाल के ऊपर जो है कुछ जो है छोटी उम्र के लड़कों ने पत्थर मारा था जो पुलिस बंदोबस्त में थी उन बच्चों को वहाँ से वहाँ से तुरंत लाया गया जो है उसके बाद जो लोगों की रजुआत करने के लिए भीड़ इकट्ठा हुई उस समय दरमियान जो है मामला बिचका जो है और आमने सामने से पत्थर मारा चालू हुआ जिसमें पुलिस के अधिकारी जवानों को भी इंजरी हुई उसके बाद पुलिस ने जो बल प्रयोग करना था टीयर गैस छोड़ा लाठीचार्ज किया गया और अभी पूरे एरिया में जो अलग अलग जगह से टीमें बोला कि डिप्लॉय किया गया और हमारी कॉमिंग ऑपरेशन चालू है जो है और उसमें हम लोगों ने बहुत सारे आरोपियों को पकड़ा है हमारे पास सीसीटीवी का फुटेज है और हमारे पास जो वीडियो कैमराज बहुत सारे हैं बहुत सारे अधिकारियों मीडिया के मित्रों के भी तरफ से भी हमें जो वीडियोस मिल रहे हैं उनके हिसाब से हमारी जो सही आरोपी है उनको हम लोग पकड़ के और उनको बराबर कड़क से कड़क सजा हो इस तरह से जो पूरी पुलिस जो है सूरत शहर पुलिस कामगिरी कर रही है और आने वाले समय में भी जो सब त्योहारों का सीजन है जो है उसमें कोई भी प्रकार के हम लोग जो इस तरह चमरबंदी या जो जिस तरह से लुखा तत्वों ने किया है उनको हम लोग छोड़ेंगे नहीं तो लगा पुलिस है, है।, है। लगातार बिल्डिंग से गलियों से पत्थर मारे जा रही है जितना भी अलग अलग पुलिस टीमेंगे जितने भी बिल्डिंग से आई सब बिल्डिंग को हम लोगों ने चिन्हित किया हुआ है और उन्हीं बिल्डिंगों में हम लोग कॉमिंग कर रहे हैं उन्हीं बिल्डिंगों उसे हम लोग पकड़ रहे हैं छोटे तो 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 बच्चों का प्रयोग किया गया है क्राइम करने में नहीं। अभी ये सब इंट्रोगेशन में सब आएगा इन्वेस्टिगेशन में अभी तो हमारा कायदा ने व्यवस्था का जो जानने की और वो हम इंट्रोगेशन करके सही इसमें क्यों हुआ कैसे हुआ इसके पीछे कौन है वो सब हम निकालेंगे तो ये अलग अलग एरिया में टीआर गैस छोड़ेगा तो एग्जैक्ट संख्या भी आप नहीं बता पाएंगे अलग अलग एरिया में लेकिन टी गैस भी छोड़ेगा लाठीचार्ज भी